बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 20 मार्च जुमेरात के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा? मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे। बहुत शुक्रिया। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक और सेटेलाइट से ली गई ताज़ा तरीन तस्वीर के मुताबिक इस वक्त इस्लामाबाद समेत बालाई पंजाब और दीगर इलाकों कश्मीर के बाज़ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी और मौसम जुज़वी तौर पर अबरा आलूद। और इस वक्त को सुलेमान से लेकर दीगर इलाकों और शिमाली बलोचिस्तान, गिलगित बल्गिस्तान और कश्मीर में मौसम जुज़वी तौर पर अबरा आलूद और मुल्क के दीगर तमाम इलाकों में शमूल सुबह सिंध और बलोचिस्तान के अक्सर इलाकों में मौसम खुश्क और साफ़। आज दिन के वक्त मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि जनूबी मैदानी इलाकों में गर्म रहा। कराची समेत सिंध और बलोचिस्तान की साहली पट्टी पर मौसम बदस्तूर खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के अक्सर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि तमाम जनूबी मैदानी इलाकों में दिन के वक्त कदरे गर्म रहने का इम्कान तयम। कमज़ोर मगरबी हवाओं के ज़ेर असर बालाई पंजाब, खता पठार, शिमाली बलूचिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्गिस्तान में मौसम जुज़वी तौर पर अबरा आलूद रहने के साथ कहीं कहीं गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान। और इसी दौरान कोई सुलेमान और दीगर जनूबी मगरबी पंजाब और मशरकी पंजाब में भी दोपहर के बाद बादल बनने और कहीं कहीं गरज चमक के साथ हल्की सी दरमियानी बारिश के इम्कान। और मुल्क के तमाम जनूबी इलाकों बशमूल सिंध और बलूचिस्तान की साहली पट्टी पर मौसम खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है। वेदर लवर्स अपने इलाके के मौसम से बाखबर रहने के लिए शेयर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।